हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी। आज मैं ये फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय का स्पीकर है जो कि मैं रिव्यू करना चाहता हूँ। इसका साउंड कैसा है। तो इसकी प्राइस कुछ 2000 समथिंग है। आपको ऑफ़र में और थोड़ा कम में मिल सकता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, और ये 16 वाट का स्पीकर है और ये डुअल बेस रेडिएटर है और इसमें आपको कनेक्टिविटी दिया हुआ है। सेम स्पीकर को आप कनेक्ट कर सकते हैं फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाय का। तो मैं चलिए, और ये माइक है, यहाँ पे पोर्ट दिया गया है चार्जिंग के लिए और एक ऑक्स केबल और एंड एक मेमोरी कार्ड का भी पोर्ट दिया गया है। आप इसमें चाहते हैं तो मेमोरी कार्ड से भी गाना सुन सकते हैं। और चलिए मैं आपको बताता हूँ। और ये माइक दिया गया है, आप वायरलेस माइक यूज़ कर सकते हैं। और ये पावर बटन और ये बैटरी इंडिकेटर दिया गया है। तो चलिए मैं अब ऑन करके इसका आपको ऑडियो रिव्यू कर देता हूँ। तो जैसे कि ये ऑन हो गया है, अब मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। तो चलिए मैं आपको ऑडियो सैंपल दे देता हूँ। ये 100% वॉल्यूम पे है। This is Dolby Cinema. It's where the most advanced cinematic technology you've ever experienced begins. This is Dolby Atmos. The number of speakers around you no longer matters, because this is the world's first object-based cinematic audio. With powerful moving audio that transcends from channels to moving around you with pinpoint accuracy. Whether the soundscape sets the mood of a scene. तो फ्रेंड्स, ये इसका ऑडियो सैंपल है और मैं आपको इसका और एक ऑडियो सुना दूंगा। और ये स्टेरियो आता है, इसमें 2 स्पीकर लगे हुए हैं, एक राइट लेफ्ट दोनों दिया गया है। ठीक है, और चलिए मैं आपको और एक ट्रेलर की ऑडियो सुनाता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसका साउंड तो काफ़ी अच्छा है प्राइस के हिसाब से और ये बजट पे फिट है। तो चलिए मैं आपको और एक सुना देता हूँ। We could fight the battles that they never could. In time, you will know what it's like to lose. To feel so desperately that you're right, yet to fail all the same. Dread it. Run from it. Destiny still arrives. तो फ्रेंड्स, आपने तो देख ही लिया इसका साउंड कैसा है। आप यदि बजट में फिट है तो आप इस स्पीकर पे जा सकते हैं, इसका कोई भी खराबी नहीं है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को देखें और मैं आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा जो कि ये JBL का है। आपको दोनों का सैंपल में दिखाऊंगा कि दोनों 16 वाट का है, किसका बेटर साउंड है। तो फ्रेंड्स, तब चले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें वीडियो को। थैंक्स फॉर वॉचिंग। There's no way that you make it, and maybe you can fake it, but you